Hello friend, this is Dr. Anil Meena. I'm senior orthopedic physiotherapist, osteopath and nutritionist. You can say 3 in 1. आज हम बात कर रहे हैं पॉपिंग साउंड, क्रैकिंग साउंड या फिर आपके जॉइंट से आम भाषा में जिसे हम कहते हैं कि कटकट सी आवाज़ आना, और मेडिकल टर्म में इसे क्रिप्टा साउंड भी बोला जाता है। फ्रेंड, यहाँ पर हम बात करेंगे कि ये साउंड किस तरह से आते हैं और उसके अलावा ये आपको पैथोलॉजिकली या फिर जैसे कि आपके लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि कटकट साउंड एक तरह से अच्छा होता है, जो कि आपके एडजस्टमेंट के लिए फ़ायदेमंद है। कुछ लोगों के लिए ये पैथोलॉजिकली इंडिकेट करता है कि इससे इट मीन्स आपको कोई ना कोई समस्या पैदा हो सकती है, या फिर कुछ डॉक्टरों ने आपको एडवाइस करा होगा किस तरह की आवाज़ आना आपके लिए खतरनाक हो सकता है। तो इन सभी सवालों के जवाब, जो कि आप मिसगाइड भी है या फिर ये फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है, इन सभी सवालों के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। फ्रेंड, शुरू करते हैं पॉपिंग क्रैकिंग साउंड के बारे में कि ये साउंड किस तरह से पैदा होते हैं। तो फ्रेंड, उसके लिए आपको जैसे समझने हम बात करेंगे यहाँ पर, जैसे कि हमारा ये नी जॉइंट है, तो नी जॉइंट है, तो नी जॉइंट हमारा जो जॉइंट होता है तो ये मिलकर बनता है दो हड्डियों से, जहाँ पर इसका एक मूवमेंट होता है। अब इन दोनों हड्डियों के बीच में एक स्पेस पाया जाता है, वो स्पेस होता है साइनोवियल फ्लूइड, जो कि एक कैप्सूल से कवर होता है। यानी आपके साइनोवियल फ्लूइड को भी किससे द्वारा कवर किया गया? कैप्सूल के द्वारा। अब यहाँ पर जो हमारा कैप्सूल होता है, कैप्सूल के अंदर यानी साइनोवियल फ्लूइड में एयर बबल्स होते हैं, जिसमें जैसे कि आपकी गैसेज होती है, जैसे आपके ऑक्सीजन हो जाना, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाना, उसके अलावा नाइट्रोजन गैस या फिर अन्य गैसेज भी होती है। अब जब भी गैसेज रहती है तब इसमें क्या है, जॉइंट पर प्रेशर पड़ता है, और आप जैसे कि हम अपने फिंगर को चटकाते हैं फोर्सफुली या फिर फोर्सफुली स्ट्रेच करते हैं, तो वहाँ से जो बबल्स रहते हैं वो बबल फट जाते हैं या ब्रस्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे साउंड पैदा होते हैं। अब बात करें कि साउंड किस किस तरह से आ सकते हैं। जैसे कि आपने जब आपके फिंगर को फोर्सफुली स्ट्रेच करते हो या नेक को स्ट्रेच करते हो तो वहाँ से साउंड पैदा होता है। एक तो फोर्सफुली, एक कुछ लोग जैसे अपने बैक को ट्विस्ट कराते हैं तो वहाँ से एक साउंड अपने आप से एक साउंड पैदा होता है, तो दूसरा साउंड वो हो जाता है। तीसरे साउंड में हम बात करें कि तीसरा किस तरह से साउंड आ सकता है, जो कि जैसे कि मैं ओस्टियोपैथ हूँ, आपके जैसे कि स्पाइन की कोई प्रॉब्लम है, वहाँ पे एडजस्टमेंट करने के लिए हम वहाँ पे क्रैक साउंड बुलाते हैं, या फिर जैसे नेक में भी बुला सकते हैं, आपका नी में भी बुला सकते हैं, आपके शोल्डर, मतलब किसी भी जॉइंट को हम एक तरह से उसमें क्रैक में बुला सकते हैं। वो हमारा होता है ट्रीटमेंट पर्पज। उसके अलावा फ्रेंड, कोई पैथोलॉजिकल, जैसे कि आपको घुटना एक एज के हिसाब से यानी 40-50 प्लस एज में वहाँ पर कटकट के साउंड आना एक आम सी बात हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड होता है वो कम हो जाता है और वहाँ पर ज़्यादा प्रेशर जनरेट होने की वजह से वहाँ पर कटकट साउंड आते हैं। उसके अलावा जैसे कार्टिलेज होती है, कार्टिलेज डैमेज होती है, वहाँ पर फ्रिक्शन एयर बबल्स है वो फटते हैं, तो उसकी वजह से भी आवाज़ आती है। तो ये हो चुका है एक तरह से बीमारी के रूप में, यानी इन बीमारियों में इस तरह की आवाज़ आती है। अब यहाँ पर कई तरह की से बात होती है कि ये साउंड हमारे लिए फ़ायदेमंद भी है, क्योंकि कुछ लोगों के ये कहना रहता है कि सर जब हम जैसे कि हमारे नेक है, हम नेक को मूवमेंट करते हैं और हमारे जब साउंड आते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा रिलीफ मिलता है। उसके बाद जैसे कि उनको हल्का फुल्का नेक पेन, तो नेक पेन रिड्यूस हो जाता है, तो इट मीन्स उसके लिए फ़ायदेमंद हो रहा है। और अब इसी चीज़ में हार्मफुल कैसे होगा वो भी हम आगे बात करेंगे। अब फ्रेंड, अब बात करें, अब यहाँ पर बहुत सारा कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है कि कहीं तो आपका ट्रीटमेंट हो रहा है और कहीं पे आपके पैथोलॉजिकली आपकी बीमारी बनी हुई है, कहीं भी आपको इंडिकेट कर रहा है कि आपके कैल्शियम डेफिशिएंसी होने की वजह से इस तरह से साउंड आ रहे हैं। अब क्या करें? तो फ्रेंड, यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों के जैसे कि हम बात करें नेक में, कुछ लोग जैसे नेक का मूवमेंट करते हैं वहाँ से क्रैक साउंड आता है, उनको रिलीफ मिलता है। फ्रेंड, यहाँ पर आपको रिलीफ तो मिल जाता है, लेकिन क्या होता है, बार बार कटकट आना, यानी आपका जो कैप्सूल होता है, कैप्सूल को एक तरह से फटना होता है, जो कि आपके बाद में पैथोलॉजिकल भी हो सकता है। तो उससे अच्छा है कि आप या तो फिजियोथेरेपिस्ट से मिलें, जो आपकी एक्सरसाइज वगैरह बहुत अच्छी तरह से करा देंगे, तो वहाँ पर आपका उस तरह से जैसे कि बार बार कट साउंड आना भी बंद हो जाएंगे। उसके अलावा फ्रेंड, किन्हीं लोगों में जैसे कि कैल्शियम की कमी हो सकती है या विटामिन डी की कमी होती है, तो उनकी वजह से भी इस तरह के साउंड पैदा होते हैं। तो वहाँ पर आप सबसे पहले तो आप डॉक्टर से जाके मिलें, डॉक्टर आपका इन्वेस्टिगेशन करा लेंगे, उससे आपका पता चल जाएगा कि वाकई में आपको कैल्शियम की डेफिशिएंसी है, या फिर ऐसे जनरली कैल्शियम तो हमें अपनी नेचुरल डाइट में भी लेना चाहिए, तो उससे वहाँ पर आपकी पूर्ति हो जाएगी। उसके अलावा फ्रेंड, यहाँ हम बात करें जैसे कि नी जॉइंट में कुछ लोग जैसे कि बैठते हैं और बैठ के उठते हैं, तो वहाँ पर कट साउंड प्रोड्यूस होता है। फ्रेंड, यहाँ पर जैसे कि साइनोवियल हमारा जो फ्लूइड होता है उसकी मात्रा कमी होने की वजह से भी ये चीज़ें हो सकती है। उसके अलावा जैसे कि 40 से 50 एज में बात करें
तो उस एज में आपके जैसे कि ओर्थराइटिस वाली बात हुई, आपके घुटने की चिकनाहट का कम हो जाना, तो उसकी वजह से भी चीज़ें पैदा होती है। तो वहाँ पर अब आपका ट्रीटमेंट किस तरह से रहेगा, आप अपने डॉक्टर से मिलें। अगर आप डॉक्टर आपको फिजियोथेरेपी के लिए एडवाइस करें तो आप फिजियोथेरेपी जरूर करवाएं, क्योंकि वहाँ पर जब आपकी मसल स्ट्रेंथ होगी तो आपका जो फ्लूइड है, एक तो फ्लूइड का भी प्रोलिफरेशन होता है एक्सरसाइज के माध्यम से, क्योंकि यहाँ पर फिजियोथेरेपी में बहुत सारी मॉड्यूलिटी होती है। जैसे कि हम बात करें क्रायोथेरेपी हो जाना या हॉट थेरेपी हो जाना या हॉट फॉर्मेटेशन वगैरह की कई तरीके से जिन्हें आप अच्छी तरह से अपने फिर से जो फ्लूइड है फ्लूइड को प्रोलिफरेशन यानी थोड़ा सा बनवा सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपकी डैमेज पे कि आपको डैमेज कितना है। अब फ्रेंड बात करें जैसे कि ऑस्टियोपैथी में जैसे आपकी स्पाइन होती है, आपके जॉइंट होते हैं, उनको हम एक ट्रीट करने के लिए, ठीक करने के लिए, उन्हें एडजस्ट यानी सही अलाइनमेंट में लाने के लिए भी हम यहाँ पर कट साउंड यानी ऑस्टियोपैथी अप्लाई करते हैं, जिससे उनका पेन हो गया या उनका जो अलाइनमेंट डिस्टर्ब है वो भी सेट हो जाता है और पेशेंट को इंस्टेंट काफ़ी हद तक रिलीफ मिलता है। तो ये हमारा एक ट्रीटमेंट पर्पज हो जाता है। फ्रेंड अब आपका सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ये पैथोलॉजिकली आपको कट साउंड कब आ रहे हैं, आपका ट्रीटमेंट पर्पज से क्या है, उसके अलावा आपको जैसे कि किस किस कमी की वजह से भी आपको इस तरह की समस्या या फिर आपके जैसे कि साउंड आना बन सकता है। फ्रेंड यहाँ पर जनरली एक ही एडवाइस देती है, अगर जैसे कि आपका नेक या फिर आपको साइड बेंडिंग करने में अगर आपको साउंड पैदा हो रहे हैं तो उन साउंड को आप अवॉइड करें, आप उसकी जगह आप एक्सरसाइज करें, आप मसल को स्ट्रेंथ करें, क्योंकि अगर आपने कैप्सूल आपका अगर फट जाता है तो आपके लिए काफ़ी भयानक हो सकता है, जो कि आपको, क्योंकि आप जब भी फोड़ोगे आपको रिलीफ मिलेगा, लेकिन बार बार वही रूटीन बनने की वजह से कैप्सूल डैमेज होकर आपके ये एक बीमारी बन जाएगी। उसके अलावा जैसे आपको घुटनों में नीचे उठने बैठने में दर्द होता है तो आप फिजियोथेरेपिस्ट से मिलें या डॉक्टर से मिलें। स्पाइन से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो वहाँ पर ऑस्टियोपैथी यानी ऑस्टियोपैथ से भी आप मिल सकते हैं और आपकी स्पाइन की प्रॉब्लम को भी दूर करा सकते हैं। बॉडी बिल्डर है या जिम्नास्टिक है, बॉडी एडजस्टमेंट के लिए वो ऑस्टियोपैथ से कंसल्ट करें। उसके अलावा फ्रेंड यहाँ पर जैसे कि बहुत से एक तरह से ट्रीटमेंट पर्पज हो चुके हैं अलग अलग। अगर आपको जैसे कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से हो रही है तो आप कैल्शियम और विटामिन डी का सोर्स लें, जिससे आपकी बोन हेल्दी बनी रहे। उसके अलावा आप जैसे कि हम बात करें आपका जैसे कि साइनोवियल फ्लूइड है तो यहाँ पर आप जो चिकनाई वाले फूड एंड सप्लीमेंट होते हैं, जैसे कि हम बात करें जैसे कि चिकनाहट वाली दालें होती है, तो इस तरह की चीज़ों का आप यूज़ करें जिससे आपकी चिकनाहट लगातार बनी हुई रहे और आपका वहाँ पर जोड़ों के बीच में फ्रिक्शन कम हो, जिससे आपकी आवाज़ कम पैदा हो या बिल्कुल उसको ख़त्म करने की आप कोशिश करें। तो यहाँ पर ट्रीटमेंट पर्पज हो चुका है अलग अलग। अब आपका सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि मेरे साउंड किस तरह से पैदा हो रहे हैं और मुझे अगर इन साउंड बन रहे हैं तो मुझे किस किस तरह से और मैं क्या ट्रीटमेंट ले सकता हूँ। उसके अलावा फ्रेंड अगर आप मुझसे 1-to-1 कंसल्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर आपका अपॉइंटमेंट बुक होगा, जिसके आपको एक छोटी सी फीस पे करनी होती है, जिन्हें हमारे असिस्टेंट देखते हैं। उसी के बाद आप हमसे 1-to-1 कंसल्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।